अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल डिलीशियस मील्स। इस दुआ के साथ रेसिपी शुरू करती हूँ कि अल्लाह पाक आपके रिस्क में बरकतें दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो आज मैं आप सबके लिए बहुत ही ज़बरदस्त और एक आसान नुस्खा लेकर आई हूँ। अगर आपको गले में खराश है या फिर गला ख़राब है और खांसी नज़ला ज़ुकाम की शिकायत है तो आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें। इंशाल्लाह इसका एक ही कप आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगा। तो चलिए विदाउट टाइम वेस्ट किए स्टार्ट कर लेते हैं आज की अपनी ये ज़बरदस्त रेमेडी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले मैंने तकरीबन 1.5 कप के बराबर पानी को एक सॉस पैन के अंदर अच्छे से बॉईल करने के लिए छोड़ दिया है। फ्लेम को मीडियम पर एडजस्ट कर लेने के बाद आपने पानी को अच्छे से बॉईल कर लेना है। यहाँ पे देखिए दूसरी जानिब मैंने कुछ इंग्रेडिएंट्स को भी निकाल लिया है, जिनमें मैं ले रही हूँ 2 जवे लहसुन के, जिसको मैंने दरमियान से कट कर लिया था। आप चाहें तो देसी लहसुन का एक जवा शामिल कर लें। मैंने इस रेसिपी के लिए चाइना लहसुन का ही इस्तेमाल किया है। नेक्स्ट इसके अंदर मैंने 1 इंच के बराबर अदरक के टुकड़े को अच्छे से पील ऑफ कर लेने के बाद इसे मजीद छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था। नेक्स्ट इसके अंदर मैं शामिल करूंगी 1 अदद ग्रीन टी बैग। आप चाहे तो किसी भी अच्छे ब्रांड का टी बैग ले सकते हैं, या फिर अगर आपके पास टी बैग अवेलेबल नहीं है तो आप नॉर्मली किसी भी अच्छी कंपनी की ग्रीन टी का इस्तेमाल कर लें। और आखिर में इसके अंदर मैं मोस्ट इम्पॉर्टेंटली लेमन जूस शामिल कर लूंगी। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पानी में अच्छे खासे बबल्स बनना शुरू हो गए हैं। तो अब मैं इसके अंदर पहले 3 इंग्रेडिएंट्स ऐड कर लूंगी। आपने इस पॉइंट पर लेमन जूस को शामिल नहीं करना, क्योंकि लेमन जूस हम आखिर में ही ऐड करेंगे। तमाम इंग्रेडिएंट्स को आप अच्छे से मिक्स कर लें और मिक्सिंग के बाद इस पॉइंट पर आपने फ्लेम को मीडियम टू लो पर एडजस्ट कर लेने के बाद कहवे को पकने के लिए छोड़ देना है तकरीबन 10 मिनट के लिए। अगर आपको वायरल इन्फेक्शन यानी कि नज़ला ज़ुकाम खांसी वगैरह है तो फिर आपने इस कहवे के अंदर लहसुन का इस्तेमाल ज़रूर करना है, क्योंकि लहसुन के अंदर एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, मतलब कि वायरल इन्फेक्शन और जरासीमों से आपको बचाता है और अंदर से आपकी बॉडी को बेहद स्ट्रॉन्ग करता है। खांसी को दूर भगाने के लिए हमने इस कहवे के अंदर अदरक का इस्तेमाल किया है। अदरक जैसे कि आपको पता ही है कि ये खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद साबित होता है। इसके इस्तेमाल से आपकी सांस की नाली साफ़ होती है और इस तरह से आप चेस्ट इन्फेक्शन से भी बच जाते हैं। इसके साथ साथ आपको बताती चलूँ कि मैंने अपने चैनल पर खांसी के रिलेटेड बहुत ज़्यादा रेमेडीज शेयर की हैं। उनमें से एक वीडियो का लिंक जो है वो मैं ऊपर आई बटन पर लगा दूंगी, आपने उस वीडियो को ज़रूर वॉच कर लेना है। यहाँ पे देखिए कहवा कम्प्लीटली तैयार हो चुका है। तो मैंने फ्लेम को ऑफ करके अब मैं इसे इस तरह से किसी भी सेपरेट प्याले के अंदर स्ट्रेन करके निकाल रही हूँ। स्ट्रेन कर लेने के बाद अब आपने इसके अंदर लेमन का जूस ऐड कर लेना है। स्वीटनर के तौर पर मैं इस कहवे के अंदर शामिल कर लूंगी हनी यानी कि शहद। शहद आपकी बॉडी और आपकी हेल्थ दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद होता है। तो मैंने यहाँ पे 1 छोटी चम्मच के बराबर शहद ऐड कर लिया है और शहद शामिल कर लेने के बाद आपने इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है, ताकि जो हमने बाद में 2 इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। खांसी, नज़ला ज़ुकाम और गला ख़राब के लिए बेहतरीन सा नुस्खा बन के तैयार हो चुका है। अब आप चाहें तो इसे दिन में किसी भी टाइम पी सकते हैं। साथ ही साथ इस चाय का इस्तेमाल करने से आपको किसी भी किस्म का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, क्योंकि इसके अंदर हमने नेचुरल इंग्रेडिएंट्स ही शामिल किए हैं, जो कि आपकी हेल्थ के लिए भी बहुत ही ज़्यादा मुफीद और बेनिफिशियल है। पिछली वीडियोज़ का स्पेशल थैंक्स जाता है शमीमा का किचन और नाजी रहमान को। आप दोनों के हमेशा से सपोर्ट और फीडबैक के लिए बेहद शुक्रिया। इसी तरह आप सब भी मुझे अपना प्यारा सा फीडबैक दे सकते हैं, ताकि मैं आप सबका भी बेहद थैंक्स कर सकूं। अगर आपको मेरी आज की ये रेमेडी पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और इसे शेयर भी किया करें। चैनल पे न्यू है तो इसे सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ अगली वीडियो में एक न्यू और इजी रेसिपी के साथ। तब तक फ़ी अमानिल्लाह।